नमस्कार दोस्तों, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल टेक्निकल को, साथ ही दबाइए पास में बने बेल आइकॉन को, ताकि आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और कोई भी वीडियो आपसे मिस न हो। तो लाही वबरकातुहू। तो दोस्तों लेकर आ चुके हैं कॉमेडी साउंड इफेक्ट पार्ट 3। ये हमारा लास्ट पार्ट होगा। और जो लोग हमारी 2 वीडियो नहीं देखे हैं तो प्ले लिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या तो फिर मैं आपको वीडियो का लिंक ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। आप वहां से विजिट कर इन वीडियो को देख सकते हैं। और ऐप का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा। और अभी तक आप हमारे ग्रुप से नहीं जुड़े हैं, संपर्क करें 9630649895 9630649895। व्हाट्सअप चैट का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा। वो ओनली वन मेरे पर्सनल नंबर का चैट रहेगा। आप मुझसे संपर्क कर ग्रुप में जुड़ने का संदेश कर सकते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको अभी बताया कि इस वीडियो में अधिकतर साउंड कॉमेडी के मिलेंगे, जैसे कि मौज, टिकटॉक, शेयर चैट, स्नैक वीडियो इत्यादि पर हंसी मजाक के कॉमेडी साउंड जो हुआ करती थी, लाफिंग होती थी छोटे बच्चे की, वो भी आपको मिल जाएगी लाफ के नाम से। तो ऐप्स ज़्यादा बड़ा नहीं, प्ले स्टोर पे आसानी से मिल जाएगा। साउंड इफेक्ट के नाम से आप साउंड करिए, नाज़रिया साउंड इफेक्ट के नाम से। ऐप का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगा, ताकि आपको ढूंढने में परेशानी ना हो। और आप वीडियो को एक प्यारा सा लाइक करके ज़रूर जाएं। वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों के साथ शेयर करें, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं आपको कैसी लगी। और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आप तक हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन पहुँचती रहे। और आप लोग लाइक करके ज़रूर जाना। जो लोग जानते हैं वीडियो को वो बिल्कुल ना देखें, जो लोग नहीं जानते वो वीडियो को अंत तक देखें, ताकि उन्हें समझ में आ सके और आप इस एप्लीकेशन का लाभ उठा सकें। चलिए चलते हैं आज की वीडियो की ओर, देख लेते हैं किस तरीके से डाउनलोड और लगाए जाते हैं साउंड। हम एप्लीकेशन की ओर देख लेते हैं किस तरीके से डाउनलोड करते हैं नए नए साउंड। ठीक है, नाज़रिया कॉमेडी साउंड इफेक्ट। माफी चाहूंगा साइड चलाने के कारण। प्ले करता हूँ, ओके करता हूँ उस पर। ये लो, पहला साउंड है ये। प्ले हिडन का मतलब होता है आप यहाँ से डाउनलोड वगैरह कर सकते हैं, वो आपको बाद में बताऊंगा। चलिए चाय चाय देखते हैं क्या है। गाड़ो, ये सब ये देखिए कितने मस्त मस्त साउंड देखिए। ये सब इसी की आवाज़ में है। इंस्ट्रूमेंटल का साउंड मस्त तरीके। कोई बोलेगा, ये सब कोई बोलते हैं। वीडियो स्टेज पे देखते हैं, ये साउंड है। अरे इंस्ट्रूमेंटल 2 पंच साउंड देखते हैं। लाइट पंच साउंड, बॉक्सिंग बॉल, लाफिंग का साउंड ये ही है आपकी जो मौज और टिकटॉक में होता। देखिए सुनिए सुनिए ऐसे। पूरा सुनिए। ठीक है, यह साउंड चाहिए जैसे कि आप देखिए।
Look at you. Display. This is free. But night event is hard. 1 सेकंड अभी नेट आ गया इसमें। Apostle is she was look at you. Nigeria is hard. Display is confused. Is pregnant. Apostle is she was ये बहुत सारे साउंड look at you. देखिए। The tails this but night event display 1 सेकंड अगेन 1 सेकंड। vote. मैं यहाँ से डाटा ही बंद कर देता हूँ। But mobile off. ठीक है, अब हम देखते हैं साउंड में। 820 casting. Vote. Phone 3. 1 सेकंड। 820 screen record. YouTube Google Note. YouTube Note. Home. Folder. 1 सेकंड बस। देखते हैं आगे साउंड क्या है। अब हम एक डाउनलोड करके दिखाते हैं आपको, ठीक है। अब हम आपको डाउनलोड करके दिखा दें एक बार, 1 सेकंड। देखिए हम आपको यहाँ पर लाइव डाउनलोड करके दिखाते हैं। देखिए ये डाउनलोड होगा, यहाँ पर आप बताते हैं आपको। ये ओपन किया, देखिए ये लाभ को लेते हैं हम। ये डन पे आपको टच करना है। डन पे आपने टच किया, नेविगेटर, डाउनलोड साउंड इफेक्ट, लेफ्ट आ जाए तो डाउन पे करूँगा, ठीक है। उसके बाद आप करेंगे आगे तो आपको ऑप्शन मिल जाएगा थोड़ा सा खत्म होने दीजिए उसको। ठीक है, ये बोल रहा है इंटरनेट के विदाउट डाउनलोड कर सकते हैं क्या, नहीं होता है यहाँ पर। तो हम यहाँ पर इंटरनेट के थ्रू डाउनलोड करेंगे। इसको ओपन किया, आप पूछ रहा है किस पे ओपन करोगे, क्रोम, स्नैपक्यू। तो हम स्नैपक्यू नहीं, क्रोम पे हमने ओपन करेंगे। ठीक है, साइट इन्फॉर्मेशन, वन ओपन टैब, मोर, क्लोज, होम। प्ले करेंगे इसको, ठीक है। टोटल टाइम 0%, म्यूट, शोर मोड, क्लोज टैब। अब यहाँ पे ऑप्शन आएगा शेयर। ये देखिए शेयर, ये शेयर पे मैंने ओपन किया। अब यहाँ पे व्हाट्सएप बोल जाएगा, देखिए यहाँ व्हाट्सएप पे शेयर कर रहा हूँ, देखिए ये व्हाट्सएप लिया, देखिए चलिए इन्हीं को सेंड करते हैं, हम सेंड करते हैं। ये सेंड किया, देखिए ये सेंड हो गया। ये ऑडियो बन गई, ठीक है। प्ले करते हैं, यही साउंड हमने डाउनलोड किया था। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और आप लोगों का बहुत अच्छा सपोर्ट है, कमेंट करके ज़रूर बताएं वीडियो आपको कैसी लगी। ये ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा। फिर मिलेंगे कभी अगले वीडियो में। बहुत बहुत शुक्रिया।